तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमको कंप्यूटर कैसे असेंबल करना है। तो सबसे पहले हम कंप्यूटर असेंबल करने से पहले कुछ चीज़ें ध्यान में रख लेंगे कि हमारे पास में सबसे पहले मदरबोर्ड चाहिए। ठीक है, मेरे पास में एक 945 का मदरबोर्ड है, इसका मदरबोर्ड नंबर है 945, जहाँ पे DDR2 की रैम बैठेंगी। उसके बाद हमको एक रैम की ज़रूरत है, जो मेरे पास में यहाँ पे आप देख सकते हो 1 GB की 2 रैम है। आप चाहे तो 2 रैम भी लगा सकते हो, आप चाहे तो 1 रैम भी लगा सकते हो। 1 GB की DDR2 की रैम्स मेरे पास अवेलेबल। उसके बाद यहाँ के लिए आपके पास ज़रूरी है माइक्रो प्रोसेसर ज़रूरी है। अब आप ध्यान से अगर देखोगे तो मेरे पास यहाँ पे कोर टू डियो का माइक्रो प्रोसेसर है, इंटेल कंपनी का कोर टू डियो कंपनी का माइक्रो प्रोसेसर है। उसके बाद आपको एक कूलिंग फैन की ज़रूरत है। देन आपके पास में एक SMPS होना चाहिए, एक SMPS होना चाहिए, SMPS है, और मॉनिटर और कीबोर्ड। चलिए दोस्तों, आज हम बनाते हैं, हम असेंबल करते हैं। सबसे पहले हमको माइक्रो प्रोसेसर लगाना होगा। माइक्रो प्रोसेसर में आप देखेंगे कि यहाँ पे माइक्रो प्रोसेसर को 2 नॉच हैं, एक लेफ़्ट में होती है, एक राइट में होती है, 2 नॉच होती है। ये 2 नॉच मदरबोर्ड के लेफ़्ट और राइट के 2 नॉच में बैठना चाहिए। अगर आप इसको उल्टा सीधा बिठाओगे तो ये नहीं बैठेगा माइक्रो प्रोसेसर, या फिर अंदर की जो पिन होती है वो टूट जाएगी, और जैसे ही मदरबोर्ड की अगर पिन टूट गई तो मदरबोर्ड कुछ काम का नहीं रहेगा। इस तरह से हम यहाँ पे डालते हैं ये वाला, देखिए आप नॉच में वो बैठ जाना चाहिए। अब ये नहीं हिलता, ठीक है। जैसे ये नहीं हिलता तो हम इसका जो कवर है वो लगा देते हैं और इसे थोड़ा सा हल्के से ऐसे पुश करके फिट कर देते हैं। इस तरह से माइक्रो प्रोसेसर कंप्लीट हुआ लगाना। इसके बाद दोस्तों हमको माइक्रो प्रोसेसर को कूल करने के लिए यहाँ पे फ़ैन लगाना ज़रूरी है, क्योंकि जब ये हीट करेगा तो हीट सिंक जो है यहाँ से फ़ैन उसको कूल करेगा। ज़्यादा ओवर हीटिंग या हीट होने से हमारा कंप्यूटर जो है वो स्लो डाउन हो सकता है और कुछ काम नहीं हो सकता है, प्रोसेसिंग जो है वो बराबर नहीं होगी। तो इस तरह से हम ये जो फ़ैन है, ये फ़ैन को ऐसे लगाते हैं, ठीक है। और फ़ैन को लगाने के बाद हम थोड़ा सा इसको ऐसे कस लेंगे, टाइट कर लेंगे। आपको इसको फिट करते वक्त ये बात का ध्यान रखना है कि कोई एक पर्टिकुलरली जो भी इसका स्क्रू होगा वो स्क्रू को पूरा नहीं करना है। आपको चारों स्क्रू को इक्वल जो है वो आपको फिट करना है या टाइट करना है। देखिए मैं इसको करता हूँ, फिर देन इसको करता हूँ, ठीक है। उसके बाद मैं इसको करता हूँ। आपको ध्यान रखना होगा कि कौन सा स्क्रू बहुत ज़्यादा फिट जा रहा है, नहीं जा रहा है, ठीक है। जो कम जा रहा है उसको आप थोड़ा सा टाइट कर सकते हो, इक्वल टाइट कर सकते हो, ठीक है। ये आपने इक्वल टाइट कर दिया, थोड़ा सा फिटिंग में आपने टाइट कर दिया। आप देख रहे हो यहाँ पे कि ये स्क्रू पूरी तरह से फिट हो चुका है मदरबोर्ड को। उसके बाद हम इसका फ़ैन का जो पिन है, यहाँ देखेंगे आप हर मदरबोर्ड में, यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे हर मदरबोर्ड पर अलग अलग जगह होता है, लेकिन वो मदरबोर्ड का फ़ैन का पावर पिन होगा। तो ये पावर पिन को हम इस तरह से यहाँ पे से फिट कर देंगे। दोस्तों हो गया, चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद हम एक रैम इसके अंदर डालेंगे, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे हम एक रैम लगाते हैं, ओके। एक रैम को यहाँ जगह मिल जाएगी हमारे पास में। थोड़ा सा यहाँ पे आपको केयरफुली करना होगा। रैम को पुश करने के बाद एक लेफ़्ट पुश कीजिए, एक राइट पुश कीजिए, रैम लग जाएगी, ठीक है। रैम, ये 2 चीज़ें जो होती है, 2 नॉच लेफ़्ट एंड राइट की, ये लगी होना चाहिए, तो हमारा रैम लग चुका है। उसके बाद हम हमारे मदरबोर्ड को DC करंट के लिए SMPS से एक DC करंट देंगे। ये 2/12 का DC करंट है मेरे पास। यहाँ पे हम इसको SMPS से इस तरह से SMPS लगा लेंगे दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे भी हम लेफ़्ट एंड राइट इक्वल प्रेस करेंगे, देन सेंटर प्रेस करेंगे ताकि वो बराबर लग जाए। उसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट स्टेप होगी वो होगी 2/4 का पावर सप्लाई, जो फ़ैन के लिए यूज़ होता है, ठीक है। 2/4 के पावर सप्लाई में हम यहाँ पे देखिए ये 2/4 का पावर सप्लाई इस तरह से लगा देंगे। इस तरह से हमारा मदरबोर्ड जो है लगभग टेस्टिंग के लिए ओके हो चुका है, असेंबल्ड के लिए ओके हो चुका है। अब हम इसे मॉनिटर का टेस्टिंग के लिए मॉनिटर की पिन जो है वो टेस्ट करवाएंगे। कैसे, किस तरह से, देखिए मैंने इसे मॉनिटर लगा दिया। उसी के बाद में मैं मॉनिटर का पावर सप्लाई भी दे देता हूँ। मेरे पास USB मॉनिटर है, तो USB पावर सप्लाई मैं दे रहा हूँ, ठीक है। हमको हमारे इसका डिस्प्ले आना चाहिए। अब हम देंगे मेन स्विच को ऑन करेंगे, ठीक है। जैसे हमने मेन स्विच को यहाँ पे पिन कर दिया, ठीक है। अब हमको पावर बटन ऑन करना होगा। दोस्तों पावर बटन के लिए आपको यहाँ पे फ्रंट पैनल, हर मदरबोर्ड में फ्रंट पैनल होता है। यहाँ पे ये हमारे मदरबोर्ड में ये फ्रंट पैनल है,
और ये वाला जो है USB है और ये स्पीकर्स के लिए यूज़ हो रहा है। ये वाला भी पीछे स्पीकर के लिए यूज़ हो रहा है, अलग अलग यूज़ होगा। यहाँ पे 2 USB और एक स्पीकर, और ये फ्रंट पैनल है दोस्तों। तो फ्रंट पैनल को आपको सिर्फ ऐसे थोड़ा सा शॉर्ट करना होगा। आपने जैसे ही शॉर्ट किया तो आप देखोगे कि यहाँ पे फ़ैन घूमने लगा है, ठीक है। और फ़ैन घूमने के साथ साथ ये टेस्टिंग इसकी शुरू हो गई है। और आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे मॉनिटर के यहाँ पे डिस्प्ले आना शुरू हो गया है। इसका मतलब ये है कि डिस्प्ले आना शुरू हो गया है। इसका मतलब ये है कि हमारा जो मदरबोर्ड है ये अभी वर्किंग कंडीशन में है और गुड कंडीशन में है। इसके साथ साथ दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है, और आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।